सो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियोस। तो आज हम थोड़ा सा बाहर घूमेंगे, जो कि थोड़ा सा बाइक मोटो ब्लॉग करेंगे। रूम में ये है मेरा बरांडा और ये मेरा गार्डन है, जो कि जंगलों से भरा हुआ और काफ़ी जंगल भरा हुआ है। तो कभी दिन सांप भी आएगा लग रहे हैं। और ये मेरा नहाने धोने का जगह है और ये मेरा शैम्पू बॉडी वॉश। और ये है मेरा रूम, जो कि अभी तक आलना नहीं है, इसलिए मैंने कपड़े को यहाँ रख दिए। और शूज़ और थोड़ा बहुत हैंगर है, उसको मैंने वहाँ पे कपड़ा रखा है आधा। और ये मेरा प्यारा सा हेलमेट, आज मैं इसी से मोटो ब्लॉग करने वाला हूँ। और ये देख सकते हैं मेरे घर की खिड़की के बाहर, ओ सॉरी, एक चड्डी, सॉरी सॉरी। चलो देर नहीं करते हो, यहाँ से निकलते हैं हम लोग, आई मीन हम। वेदर भी काफ़ी बढ़िया है। महीना हो गया मोटो ब्लॉग नहीं डाला वाला। ड्यूटी में आपका ज़्यादा बिजी होने के कारण से इसलिए हम अपने बाइक को नहीं चला पाया। आई मीन मौका तो नहीं मिला, टाइम ही नहीं मिला कि थोड़ा मोटो राइड करूँ। बस आज मुझे थोड़ा सा मौका मिला, थोड़ा सा टाइम मिला चलाने के लिए, तो सोचा कि हल्का सा हो जाए। और दापो ईटानगर जो जाता है दिल्ली एंड तुरंग में करादागे, वो सब जाता है। ये वही रास्ता है। आप लोग अगर पहचान सको तो कमेंट्स में ज़रूर लिखना। यार बहुत दिन हो गया नहीं चला, बहुत कैसा कैसा लग रहे थे। तो मेरा बाइक भी पूरा गंदा हो चुका है। अभी इसको हम डायरेक्ट कार वॉश में ले जाके मस्त से धोने देगा। वाह, बाइक का मज़ा तो अलग ही लेवल का है लेकिन ना। ये देख सकते हैं। वाह, क्या मज़ा लग रहा है। ओह, 2 दिन के बाद बाइक चला रहा है। पूरा गंदा भी हो चुका है बाइक। ये हुई ना बात। एंड आई एम सॉरी कि मैं कंटिन्यू वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ, क्योंकि अभी मेरा बहुत वो है। पहले तो मैं फ्री था, इसलिए डेली डालता था, आई मीन हमेशा रेगुलर डालता था। अभी ऐसा नहीं है। अभी मुझे ज़्यादातर ड्यूटी में बहुत दिक्कत है, मतलब टाइम ही नहीं मिलता है। सुबह उठो तो ड्यूटी जाऊँ, दिन भर करूँ, शाम ऑटो अंधेरा, इसलिए हम कंटिन्यू ब्लॉग नहीं डाल पा रहे। तो आप सब प्लीज़ मुझे छोड़ के ना जाए। मैं कोशिश कर रहा हूँ डालने के लिए, और करता भी हूँ। तो इसीलिए आज हल्का सा मौका मिला डालने के लिए, तो मैं इसलिए नहीं डाल पा रहा हूँ क्योंकि मुझे मौका ही नहीं मिल रहा, मेरा टाइम मैच नहीं हो रहा है। ये देख सकते पावर 90, कितना पागल है ये लोग। आदमी यार इतना दबा के आ रहा है कि रॉन्ग साइड है, वो भी इतना दबा के आता है। ये है मेरा रहने का घर है ऊपर में। ये मेरा, यहाँ मैं रहता हूँ और यहाँ मैं ड्यूटी करता हूँ। तो अभी मैं फ़िलहाल सीधा मार्केट जाऊँगा धोने के लिए। बाइक धोने जा रहा है, सारे धोने जगह। आज खुला है कि नहीं खुला है?
नहीं आया है। आया, बहुत झमेला हो गया रे केला। बाइक धोने देख सकते, बाइक वाला नहीं आया, धोने वाला नहीं आया बोले। कोई बात नहीं, मैं यार घर निकल जाता हूँ। ये रहा मेरा ससुराल। घर पहुंच गए फाइनली। होय होय होय। मेरा गाड़ी रखने जगह को पूरा बंद कर दिया केला। इतना गंदा भी नहीं है, बस थोड़ा बहुत धूली है, ये से धूली है। सीधे बस धोने के लिए गया था लेकिन नहीं मिला क्या करें। तो ये सब मेरा दोस्त लोग का गाड़ी है, मेरे पास तो इतना नहीं है। एंड मैं अभी घर जा रहा हूँ। एंड थैंक यू फॉर वाचिंग। इसी तरह मुझे थोड़ा बहुत सपोर्ट करते रहना, क्योंकि हमको अभी टाइम नहीं मिल रहा है ना, इसलिए हम मोटो ब्लॉग नहीं कर पा रहे। तो आई होप आपको अच्छा लगा होगा। बहुत महीना का बाद दिखाई दे रहा है मोटो ब्लॉग करते हुए। तो मैं थोड़ा थोड़ा टाइम मिलने से मैं डालने की कोशिश करूँगा, लेकिन टाइम ही नहीं है मेरे पास। फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूँ आपके लिए, आप सब के लिए। तो ये मेरा घर के रास्ता अभी सफा हो गया, साफ किया था, अभी अच्छा लग रहा है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो पर।